कील बिल्ड टुकैन की चोंच हरे, लाल और पीले रंग का मिश्रण होती है, जिसकी औसत लंबाई लगभग 15 सेमी होती है, जो इसकी कुल लंबाई का लगभग 1/3 है। इस चोंच के कारण कील बिल्ड टुकैन को रेनबो बिल्ड टुकैन के रूप में भी जाना जाता है। इनकी चोंच दिखने में यह बहुत ही बड़ी तथा भरी लगती है, पर वास्तव में यह हल्की और खोखली होती है। यह केराटिन नामक एक प्रकार के प्रोटीन से बना होता है, जो हल्का और कठोर प्रोटीन है। वे इस बड़ी रंगीन चोंच का उपयोग प्रजनन के मौसम में मादा को आकर्षित करने के लिए और अपनी रक्षा करने के लिए एक हथियार के रूप में भी करते हैं। अगर आप अपनी मम्मी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।